रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरी यूट्यूब फैमिली का? सब ठीक हैं? हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं और सब खैरियत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ खुश खांसी का कहवा। हम कहवा कैसे बनाएंगे? चूल्हे को ऑन करेंगे। खुश खांसी, जिनको खुश खांसी या स्टेप्सिस लेते हैं, कहवे का वो लेते हैं, सिरप लेते हैं और आम नहीं आता जिनको, उसके लिए ये बहुत ही अच्छा कहवा है। हम लेंगे 1 गिलास पानी। इसमें मैंने 1 गिलास पानी डाल दिया है। पानी है 1 गिलास। और हमने लेना है 1 टेबल स्पून सौंफ। ये मैंने इसमें डाला है। ये देखें, 1 टेबल स्पून हम सौंफ डाल देंगे। और साथ इसमें हम डालेंगे गुड़। गुड़ आप हस्बे ज़रूर डालें, जितना आपने मीठा लेना है। चाहे किसी बच्ची को देना है कहवा, बच्चे को देना है, किसी बुज़ुर्ग को देना है, जिनको भी देना है अपने जायके के मुताबिक आप इसमें गुड़ डाल लें। मैंने गुड़ डाल दिया। अब हम इसको पकने के लिए मैंने रख दिया है। ये बहुत ही मुजर्रब कहवा है। इसका फ़ौरन इसका आराम आ जाता है ये कहवा पीने से। ये कहवा मैंने बहुत से लोगों को बताया है, तो मैंने कहा आज आपके साथ आपको भी इसका बताया जाए। ये खुश खांसी का लोग लेते हैं, स्टेप्सिस ले लेंगे, सिरप ले लेंगे, लेकिन उनको वक्ती तौर पे आराम तो आ जाता है, लेकिन फिर दोबारा रात के पहर उनको फिर दोबारा खांसी शुरू हो जाती है, तकलीफ़ शुरू हो जाती है, मतलब खांसी, दर्द चस्ट में, ख़ासकर बच्चों को। तो ये खुश खांसी के लिए बहुत ही अच्छा कहवा है। ये कहवा आप बनाएं और बच्चों को रात को पिलाएं। ये 1 कप मैंने गिलास पानी लिया है, तो आपने जब 1 गिलास का पानी हाफ़ कप रह जाएगा पानी, तो रात को खाने के बाद आपने इस कहवे को पी लेना है। और उसके ऊपर आपने कोई ठंडा पानी नहीं पीना, बिल्कुल भी ठंडा पानी। अगर बहुत प्यास लगे, गला खुश्क हो, आपका मुंह खुश्क हो, तो आप हाफ़ कप नीम गर्म पानी, थोड़ा सा नीम गर्म पानी, ज़्यादा पानी नहीं, थोड़ा सा पानी आप पी सकते हैं। लेकिन ये कहवा रात को सोते वक्त पीना है, इसलिए कि दिन सारा हम ठंडी गर्म चीज़ें खाते रहते हैं, बच्चे भी खाते रहते हैं, बड़े भी लेते रहते हैं। तो ये रात को पी के सो जाएं कहवा, तो इससे बहुत अफाका होगा। ये देखें, बॉयल आ रहे हैं। जब ये 1 गिलास पानी का हाफ़ कप रह जाएगा, तो हम इसको स्टेनर से स्टेन करके हम इसको पी लेंगे। आपने आंच जो है चूल्हे की हल्की रखनी है, हल्की आंच पे इसको पकाना है। देखें, हल्की आंच पे हमारा कहवा पक रहा है। अच्छा, इसको जोश आ जाए तो इसको आप स्टेनर से स्टेन करके पी लें। हमारा कहवा बन चुका है। ये देखें, हाफ़ कप कहवा हमारा रह गया। ये देखें, कलर देखें कितना खूबसूरत इसका कलर आया है। ये रात को खाना खाने के बाद हाफ़ कप कहवा, जिसको भी पिलाना खांसी या खुश्क खांसी है, उसको ये कहवा दें, तो खांसी नहीं होगी, इससे खांसी ख़त्म हो जाएगी। अब हम कहवे को स्टेन करते हैं स्टेनर की मदद से। ये देखें, ये हमने कहवे को कर लिया है। ये देखें कितना खूबसूरत कलर आया है हमारे कहवे का। ये देखें, बिल्कुल भी ठंडा पानी नहीं पीना। इसके ऊपर ठंडी चीज़ कोई नहीं खानी, आइसक्रीम नहीं खानी, फ्रिज की ठंडी चीज़, कोई ठंडा फ्रूट नहीं खाना जब ये कहवा पिए। पानी पीना है तो प्यास लगे, पानी पीना है तो पानी आपने नीम गर्म पानी पीना है। ये देखें, इस कलर में कहवा आपका आ जाएगा और आपने इसको पी लेना है और सो जाना है। मेरी वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। अल्लाह हाफिज़।